हर हर महादेव। भोलेनाथ की जय हो, भोले बाबा के भक्तों की जय हो। ये है हमारे महादेव जी का मंदिर भेडू महादेव। यहाँ पर लोग सुबह आते हैं, फिर यहाँ 2 स्नानागृह बने हुए हैं, एक पुरुषों के लिए एक महिलाओं के लिए। तो महिलाओं वाले स्नानागृह में जाके ये देखिए कितने प्यारा कुंड है, यहाँ पर स्नान करती हैं, फिर अपने भोलेनाथ जी को जल अर्पित करती हैं। हमारे यहाँ ज़्यादातर मंदिर ऐसा ही होता है। आपके यहाँ कैसा होता है कमेंट में ज़रूर बताएं।